फ्रेंड नमस्कार। यदि आपकी छींकते छींकते हालत ख़राब हो गई है और कोई दवा नहीं समझ में आ रही तो किसी रजिस्टर्ड होम्योपैथिक चिकित्सक के परामर्श के अनुसार आप सबाडीला लें। और अगर जो आपको बहुत ज़्यादा नाक बह रहा, रनिंग नोज हो रही है, कोराइजा हो गया है और बिल्कुल भर गया है तो आप एलियम सीपा का प्रयोग करिए। और आपको बहुत जल्दी अगर जो सर्दी जुकाम बुखार हो जाता है तो आप सैंगुनेरिया का प्रयोग करिए। जय हिंद, जय भारत।